Hi, this is Sana Khan and you're watching Expose India. देखिए, सबसे पहले तो माननीय मुख्यमंत्री जी को मेरी पार्टी की ओर से आज मैंने शुभकामनाएं प्रेषित की हैं औपचारिक रूप से, और कई विषयों पर वार्ता हुई है प्रदेश के विकास से जुड़े हुए, जिसमें स्वास्थ्य एक बहुत बड़ा विषय है। और माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्वयं इस बात का संज्ञान लिया है कि जितने भी हमारे CHCs हैं, PHCs हैं, सब सेंटर्स हैं, उस पर डॉक्टरों की, नर्सेस की कमी है, उनकी रिक्रूटमेंट नहीं हो पा रही है, जबकि केंद्र सरकार से, हमारे मंत्रालय से सारा पैसा दिया जा रहा है। तो कैसे एक एक PHC, CHC में डॉक्टर्स उपलब्ध हों, सारी सुविधाएं मरीजों को मिलें, इस पर भी चर्चा हुई है। साथ ही जो हमारे दूसरे विषय हैं प्रदेश को लेकर, उन पर भी चिंता व्यक्त की गई है। मिड डे मील की जो खराबी है, उस पर भी चर्चा हुई है। और अन्य विषय जो हमारे प्रदेश में जो एक नई व्यवस्था शुरू हुई है एंटी रोमियो स्क्वाड की, उसको लेकर तमाम तरीके के प्रश्न विपक्ष द्वारा खड़े किए जा रहे हैं। उस पर भी मैंने माननीय मुख्यमंत्री जी से विस्तार से चर्चा ली है, और उन्होंने कहा है कि DGP से उन्होंने स्वयं इस बात की चर्चा की है कि अनावश्यक दो एडल्ट्स अगर सहमति के साथ एक दूसरे के साथ है, तो उनको परेशान करने का उद्देश्य हमारे प्रदेश सरकार का या पुलिस का, प्रशासन का नहीं है, बल्कि कहीं यदि छेड़खानी की किसी प्रकार की घटनाएं हैं तो उसकी रोकथाम के लिए एंटी रोमियो स्क्वाड जो हमारी कल्पना थी, हमारे संकल्प पत्र में दी गई थी, उसको लागू किया जा रहा है। तो इन तमाम विषयों पर चर्चा हुई। मुझे लगता है कि सबसे बड़ा ठोस प्लान तो आपने अपनी आंखों से देखा है कि 22 जुलाई 2016 को माननीय प्रधानमंत्री जी स्वयं गोरखपुर गए हैं और अपने कर कमलों से उन्होंने एम्स का शिलान्यास किया है। उसका कार्य भी प्रारंभ हो चुका है, और एम्स जैसी संस्था हम गोरखपुर में यही सोचकर लाए हैं कि जो हमारी उधर के कई जिले गंभीर रोगों से प्रभावित है, जिसमें एन्सेफ्लाइटिस की समस्या मुख्य रूप से है, उसका भी निराकरण हो, और इस जिले में एम्स स्तर की जो सुविधाएं हैं वो वहां के नागरिकों को मिले। भविष्य में क्या होगा उसके लिए थोड़ा इंतजार करिए। प्रदेश बहुत अच्छी दिशा में आगे बढ़ेगा। स्वास्थ्य, शिक्षा, सुरक्षा, ये सभी बुनियादी जो हमारे सवाल हैं उनके उत्तर आपको मिलेंगे। इन सभी बुनियादी विकास के स्तंभों पर हमारी सरकार मजबूती से काम करेगी। Hi guys, this is Alia Bhatt. You're watching Expose India. Keep watching.